अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपके लिए लाया हूँ एसी फाइल सिरप। ये सिरप 120 रुपये का है। ये खांसी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। बच्चों, बड़ों और बुज़ुर्गों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इस शरबत में पाए जाने वाले साल्ट एसी फाइल शरबत में एसीफाइलिन, पिपराजीन, डिफिनहाइड्रामीन और हाइड्रोक्लोराइड शामिल हैं। एसी फाइल शरबत मंदरजा झेल हालात में इशारा किया जाता है। ब्रोंकोस्पाज्म, पेचीदा खांसी, दमा, जानलेवा टीबी, आम जुकाम और फ्लू। ये शरबत बलगम को ख़त्म करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। ये शरबत नबी कासिम इंडस्ट्रियल फार्मास्यूटिकल कंपनी का ब्रांड है। ये आपको किसी नज़दीक मेडिकल से बआसानी मिल जाएगा। जज़ाकल्लाह।